खांसी से हैं परेशान तो ये 3 होम्योपैथिक मेडिसिन डेफिनेटली आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करके ले सकते हैं। जैसे कि एक मेडिसिन है ड्रोसेरा, दूसरा मेडिसिन जो है कुकुरम मेटालिकम और तीसरा जो है इपिकॉक है। ये तीनों मेडिसिन जो है उन कंडीशन में हेल्प करते हैं जब आपको स्पाज्मोटिक कफ हो, यानी कि वो खांसी जो बहुत ही खिंचाव के साथ बहुत ही पेन हो रहे हैं, आप बहुत तेज मतलब एकदम खांस रहे हैं और एकदम जकड़न वाली खांसी जो कि आपको खिंचाव के साथ हो रहे हैं, स्पाज्मोटिक हो रहे हैं, तो बहुत ही इफेक्टिव है ये तीनों मेडिसिन्स। आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में इन तीनों मेडिसिन के बारे में जानें और लक्षण मैच कर डेफिनेटली इसे ट्राई करें। सो थैंक यू।